वालेकुम दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं वो किस्सा कि जब अल्लाह की तलवार कहलाए जाने वाले हजरत खालिद इब्ने वली रजी अल्लाह तुम का सामना उज़ा नामी एक चुड़ैल से हुआ था वाक्य बयान करने से कबल जरूरी है कि आपको ऊजा से मुक कुछ मालूम फराहम कर दी जाए ऊजा इस्लाम से पहले अरब के मजहब के मुताबिक तीन सरदार देवियों में से एक थी बाकी दो के नाम लात और मनात थे मल्ला और तयफ के दरमिया रास्ते में नखला के नाम से एक वादी मौजूद थी उज़ा का मंदिर इसी वादी में था ये वही वादी नखला है जहाँ हजूर पाक सल्ला वसलम की मुलाकात जन्नात की एक जमात से हुई थी और इस जमात ने आप सल्ह वसलम की दावत पर लब्बैक कहते हुए इस्लाम कबूल किया था क्रैश और दूसरे कबाइल उज़ा की ज़ियारत के लिए इस वादी में आया करते थे और साथ इसकी भेंट चढ़ाने जानवर भी यहाँ लाया करते और नजरानी चढ़ाते इसकी इज्ज़त और तो तकरीम इनके तमाम बुतों से ज़्यादा की जाती अगरचे इन बुतों के मंदिर अरब में मखसूस मकामा पर थे लेकिन दौरे जहलीत में इन्हीं नामों के बुत खाना काबा में भी रखे हुए थे और इन सब बुतों की वहाँ भी पूजा की जाती थी रिवायतों में मौजूद है कि उज़ा एक शैतानी औरत थी जिसका कयाम वादी नखला में मौजूद तीन झाओ के दरख्तों पर था और यही शैतानी क़ुत इसके बुत में से आवाज़ें निकालती जिनको अहल अरब सुना करते और इसकी ताजीम बजा लाते यहाँ तक कि अल्लाह पाक ने पूरी इंसानियत को तोहफे के तौर पर अपने महबूब सरवर कायनतम लम्बिया हजरत महम्मद मुस्तफ़ा सल्लाम को मबूस फरमाया आप सल्ला वसलम वा ने बुतों को मायूब करार देते हुए अहल अरब को इनकी पूजा से मना फरमाया अहले क्रैश को ये बात सख्त नागवार गुजरी और उन्होंने आप सल्ला वसल्लम की हर कदम पर मुखालफत की जब अल्लाह पाक ने अपने महबूब पैगंबर से वादे के मुताबिक मुसलमानों के लिए मक्का बगैर जंग के मुसक्र कर दिया तो इस मौके पर आप सल्ह वसल् ने खान कबा में मौजूद तमाम बुतों को तोड़ डाला लेकिन वादी नखला में मौजूद अहले कुरैश का सबसे काबिल एहतराम बुत उज़ा अब तक वहाँ मौजूद भी था और इसकी इबादत भी इसी ज़ोर शोर से जारी थी इस बुद्ध को तोड़ने के लिए आप ने हज़रत खालिद इबन वलीद रजी अल्लाह तहों को मुंतखब फरमाया और तीस सवारों के हमरा आप रजी अल्लाह तहों को वादी नखला की जानब रवाना किया ये वही खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तनों हैं जिनको मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग मता में बेमिसाल बहादुरी पर सैफुल्लाह यानी अल्लाह की तलवार का खिताब दिया था हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तहों ने एक सौ पच्चीस के करीब जंगों में हिस्सा लिया और किसी एक में भी शिकस्त का सामना ना किया इनमें वो जंगें भी शामिल हैं जो आप रजी अल्लाह तहों ने कबूल इस्लाम से पहले मुसलमानों के खिलाफ लड़ी थी ये वो वालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तनों थे कि जो इस दौर की दो सुपर पावर कैसर और किसरा के लिए एक ड्राउन ख्वाब से कम साबित ना हुए थे आप रजी अल्लाह तहोंने बहादुरी और सिपा सालारी के वो वो जौहर दिखाए कि उस वक्त की इन दोनों अजीम ताकतों को ना सिर्फ घुटनों पर ले आए बल्कि मदीना की एक छोटी सी रियासत को एक आलमी ताक़त के तौर पर उभारने में भी नुमाया किरदार अदा किया था हज़ब खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तों को न सिर्फ इस्लामी तारीख़ बल्कि आज तक भी तारीख लिखने वाला हर शख्स सफ़े अव्वल के सिपा सलारों में ही शुमार करता है लेकिन इस मरतबा इनका सामना कैसारो कसरा की फ़ौज या अरब के जंगजू बाहियों से नहीं बल्कि एक ऐसी शैतानी ताकत से था कि जिसकी हकीकत अल्लाह और इसके रसूल सल्ला वसलम ही बेहतर जानते थे कि वह दर हकीकत क्या थी पता है मक्का के कुछ ही रोज़ बाद 25 रमज़ान के दिन नबी पाक अलैहि वसल्लम ने खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह को बुलाकर ये हुक्म दिया कि बतन नखला के, के दरख्तों की तरफ़ जाओ तुम्हें वहाँ तीन झाओ के दरख्त मिलेंगे तुम वहाँ जाकर पहले दरख्त को काट देना दोस्तों झाओ वो पौधा है जो खुद बखुद उगता है और इसे अंग्रेज़ी में टेबरिक्स कहते हैं हज़रत खालद बिन वलीद रज़ील्ला तबी पाक सल्ला वसलम के हुम पर वादी नखला की जानब रवाना हुए और वहाँ मौजूद पहले झाओ के दरख्त को काट डाला ये अमल अंजाम देने के बाद जब आप रजील्ला तापस आए तो हजूर अलातम ने आप रजील्ला तै से पूछा क्या तुझे वहाँ कुछ दिखाई दिया था हजरत खालिद बिन वलीद रजील्ल्ला तहों ने अर्ज़ किया नहीं कुछ भी नहीं इस पर आप ने फरमाया, वापस जाओ और दूसरे दरत को भी काट दो सो हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तु इसे काट कर फिर से नबी अकरम की सदमत में हाजिर हुए आप अलैहि वसल्लम ने फिर वही सवाल किया तुमने कुछ देखा हज़रत खालिद बिन वली रज़ील् ने अर्ज़ किया नहीं कुछ भी नहीं अब आप ने फरमाया वापस जाओ और तीसरे दरख्त को भी काट दो इस मरतबा जब हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तु इस दरख्त को काटने की से आए तो देखा कि एक शैतान औरत बरहना हालत में अपने बाल फैलाए बैठी अपने दांत पीस रही है इसके पीछे उज़ा के मंदिर का मुहाफिज दुबैया सलमी चला आ रहा था दुबैया ने हजरत खालिद रज़ी अल्लाह तु को देखा तो चिल्ला कर बोला उज़ा खालिद पर ज़ोर से हमला करो और पीछे ना हटो ओढ़नी उतार डालो क्योंकि अगर आज तूने खालिद को कत्ल ना किया तो तू जिल्लत की मुस्तक हो जाएगी ये सुनकर हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तनो ने कहा उज़ा, मैं तेरा इनकार करता हूँ तुझे पाक नहीं मानता मैं देख रहा हूँ कि अल्लाह ने तुझे जलील कर दिया है ये कहकर आप रजी अल्लाह तहोंने तलवार से इसके सर पर वार किया इस वार से वो शैतान सिफत औरत कोयला बन गई थी फिर हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी ने इस दरख्त को काटा और मंदिर के मुहाफिज दुबैया को भी क़त्ल कर दिया उसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आकर सारा वाकया सुनाया आप अलैहि वसल्लम ने यह वाकया सुनने के बाद फरमाया ये उजा थी अब आइंदा अरबों में कोई उजा ना होगी और ना उसकी इबादत की जाएगी उस दिन से आज के दिन तक अरबों के नजदीक सबसे काबिल एहतराम देवी उज़ा का कोई नाम लेवा तक न रहा यह वाकया अरबी तारीखी किताब बलूगुल अरब जिल्सोम से लिया गया है और ये वाक़ इस किताब के सफ़ा नंबर इक्यासी पर मौजूद है दोस्तों उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक बसानी पहुंच सके अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए अल्लाह तेज